अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मुराद इन्फो अब यूट्यूब चैनल में आप सब लोगों को वेलकम। तो फ्रेंड्स, आज की मेरी वीडियो का जो बेसिकली टॉपिक है, इसमें मैं आपको इस अपने होंडा CG125 बाइक 2022 मॉडल का स्पेशल एडिशन का इसका साउंड मैं आपको अभी चेक करवाता हूँ। तो मेरी इससे पहले वाली पिछली वीडियो में कुछ मेरे जो व्यूअर्स थे उन्होंने कमेंट में ये कहा था कि आप प्लीज़ हमें इस बाइक का साउंड हमें चेक करवाएं। जो सिंपल 125 2022 मॉडल है उसमें कुछ फॉल्ट्स वगैरह बाइक में आए थे, उसके इंजन में कुछ आवाज़ें वगैरह आई थी केम गिरारी सेट की। तो जो ये स्पेशल एडिशन बाइक है, क्या इसमें भी कोई इस तरह की कोई गैर मामूली आवाज़ें इसके इंजन में से आती हैं या नहीं आती? तो व्यूअर्स, चलिए मैं आपको अपने इस बाइक का साउंड चेक करवाता हूं और आप ख़ुद इस साउंड को चेक करके इसको सुन के आप ने मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना है कि क्या इसमें कोई गैर मामूली कोई आवाज़ें आती हैं या नहीं आती। तो चलिए मैं आपको इसका अब साउंड चेक करवाता हूं। तो फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको ये बाइक इसका स्पीडोमीटर चेक करवाता हूं। ये आप देख सकते हैं व्यूअर्स, ये 127 किलोमीटर बाइक टोटल चल चुका है। तो व्यूअर्स, ये इस बाइक को परचेज़ किए हुए मुझे तकरीबन अब 8-10 दिन होने वाले हैं। तो मैं इसको 127 किलोमीटर चला चुका हूँ। तो व्यूअर्स, मुझे तो इस बाइक के इंजन में किसी किस्म की कोई गैर मामूली आवाज़ नहीं सुनने को मिली। अब मैं आपको इस बाइक को स्टार्ट करके आपको भी इसकी साउंड चेक करवाता हूँ और इसके जो इंजन की आवाज़ है वो भी मैं आपको सुनवाता हूँ। तो व्यूअर्स, स्विच को मैंने ऑन कर लिया है। तो ये बाइक अभी तो गियर में खड़ा है। तो सबसे पहले हम इसको न्यूट्रल कर लेते हैं। तो व्यूअर्स, मैं इसको पहले न्यूट्रल कर लूँ। तो व्यूअर्स, ये बाइक अब न्यूट्रल हो चुका है। तो अब मैं इसको स्टार्ट करता हूँ और इसकी आपको साउंड चेक करवाता हूँ। तो व्यूअर्स, अब दूसरी साइड से भी मैं आपको इसका साउंड चेक करवाता हूँ। अभी मैंने इस बाइक को स्टार्ट करके आपको इस बाइक का साउंड भी चेक करवाया और इसके इंजन की आवाज़ भी मैंने आपको कैमरा को नज़दीक करके आपको सुनवाई। तो आपको इस बाइक में अगर किसी भी किस्म की कोई गैर मामूली आवाज़ अगर सुनने को मिली है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके इस चीज़ के बारे में बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा आपको इस बाइक की साउंड कैसी लगी ये भी मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी आज की वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।